Bismillahir Rahmanir Rahim. Student, today we start our topic, that is definition of metals, non-metals, metalloid, atomic radii, ionization energy and electron affinity. First, we will discuss about metals. They are electropositive element. They lose an electron to form cation. ये electropositive elements होते हैं. जब electron इसमें से निकल जाता है तो cation बनते हैं. Next example. In the periodic table, majority of elements of group 1A, 2A and all transition elements are metals. Some of the elements of group 3A, 4A, 5A and 6A are metals. ज़्यादातर group में 1A, 2A और transition element में metals की मेजोरिटी पाई जाती है, लेकिन कुछ ग्रुप ऐसे हैं जैसे कि ग्रुप 3A, 4A, 5A, 6A जिनके कुछ ही एलिमेंट्स मेटल्स हैं. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट नॉन मेटल्स. दे आर इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट्स. दे गेट इलेक्ट्रॉन टू फॉर्म एनायन. ये इलेक्ट्रो नेगेटिव एलिमेंट्स हैं. जब इलेक्ट्रॉन का इसमें इजाफा होता है तो एनायन बनाते हैं. एग्जाम्पल्स. In the periodic table, majority of elements of P block, group 3A, 4A, 5A, 6A, 7A and 8A are non-metals. Periodic table के ये group 3A, 4A, 5A, 6A, 7A और 8A में non-metals की majority पाई जाती है, अक्सरियत पाई जाती है. Next we study about metalloid. They show the properties of both metals and non-metals. इनमें metal और non-metal दोनों की properties पाई जाती हैं. There are 8 metalloid, boron group 3A, silicon group 4A, germanium group 4A, acetone group 5A, antimony group 5A, tellurium group 6A, acetone group 7A, polyamide group 6A. Next we study about atomic radii. Atomic radius is the distance. Atomic radius is half the distance that nuclei of two similar atoms which are in touch with each other. Atomic radii क्या है? जब similar atom आपस में एक दूसरे से touch होंगे तो उनके दरमियान एक nucleus से लेकर दूसरे nucleus तक का half distance atomic radius कहलाता है. Next we will discuss about its state in groups. Group 10 in atomic radius. Atomic radius size increase down the group due to the addition of new shell to each atom. Atomic radius increase होता है जब हम group में जैसे जैसे नीचे की तरफ जाते हैं. क्यों होता है? क्योंकि एक नए shell का इजाफा होता है atom में. Radius, period trends in atomic size or radius. Atomic size generally decreases as we move from left to right across a period. जैसे ही हम period में left से right की तरफ जाते हैं तो हम देखते हैं एटॉमिक साइज के अंदर डिक्रीज होने का रुझान पाया जाता है. नेक्स्ट इज एटॉमिक नेक्स्ट इज आयनाइजेशन एनर्जी. आयनाइजेशन एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अ गैसियस एटम इज कॉल्ड द आयनाइजेशन एनर्जी. डिपेंडेंस ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी. न्यूक्लियर चार्ज. Larger the nuclear charge, the greater the ionization energy. Shielding effect. Greater the shielding effect, less the ionization energy. Radius. The greater the distance between the nucleus and outermost electron, less the ionization energy. Ionization energy क्या है? किसी भी gaseous atom में, gas की form में अगर कोई atom मौजूद है, अगर उसमें से इलेक्ट्रॉन रिमूव करते हैं, इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है हमें, वो आयनाइजेशन एनर्जी कहलाती है. अब ये आयनाइजेशन एनर्जी किस चीज पर डिपेंड करती है? न्यूक्लियर चार्ज. जितना ज्यादा न्यूक्लियर चार्ज होगा उतनी ही ज्यादा आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी. शेडिंग इफेक्ट जितना ज्यादा होगा उतनी ही कम होगी आयनाइजेशन एनर्जी. रेडियस जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा ही उतना ही कम आपके पास आयनाइजेशन एनर्जी होगी. Next, we study about group trend in ionization energy. Ionization energy decreases down the group from top to bottom. जैसे ही हम ग्रुप में ऊपर से नीचे की तरफ जाते हैं तो ionization energy decrease होती रहती है. Period trend in ionization energy. Ionization energy increases going across period from left to right. जिस जिस तरह से हम left to right move करते रहते हैं तो
हम देखते हैं कि आयनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होती रहती है. इलेक्ट्रॉन एफिनिटी. इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इज डिफाइंड एज द एनर्जी चेंज दैट अकर व्हेन एन इलेक्ट्रॉन इज गेन बाय एन एटम इन द गैसीय स्टेट. अगर कोई एटम गैस की फॉर्म में मौजूद है तो अब इलेक्ट्रॉन को गेन करने से जो एनर्जी चेंज आता है वो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहलाता है. यूनिट, इट्स यूनिट इज किलो जूल पर मोल. इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी डेफिनेशन. इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज डिफाइंड एज द रिलेटिव टेंडेंसी ऑफ एन एटम इन अ मॉलिक्यूल टू अट्रैक्ट शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन टुवर्ड इटसेल्फ. इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? ये मॉलिक्यूल के अंदर एटम की वो टेंडेंसी है जिसकी बिना पर वो इलेक्ट्रॉन के शेयर पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है. ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ट्रांजिशन मेटल्स. ग्रुप बी एलिमेंट्स इन द पीरियोडिक टेबल आर कॉल्ड ट्रांजिशन एलिमेंट्स. ओके स्टूडेंट, इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात करेंगे. प्लीज सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर अवर चैनल.